सब्सक्राइब करें हाईटेक वॉइस चैनल को और बेल आइकन को दबाएं लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, मैं इस वीडियो में आज बताने वाला हूं कि किस तरह से आप अपने वीडियो रिंगटोन सेट कर सकते हैं आप अपने एंड्रॉयड मोबाइल में। आप तो पहले सिंपल रिंगटोन सेट करते होंगे म्यूजिक वाला, तो इस वीडियो में बताऊंगा कि किस तरह से आप वीडियो रिंगटोन अपने मोबाइल में सेट कर सकते हैं। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखें और मिस मत करें, वरना आपको समझ में नहीं आएगा। तो एक एक स्टेप मैं बताऊंगा इस वीडियो में। तो नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं हाईटेक वॉइस यूट्यूब चैनल। मेरा नाम है संजीव कुमार। चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, शुरू करने से पहले मैं इस पर कॉल करके बता देता हूं कि आपको मैं दिखाने क्या वाला हूं इस वीडियो में। तो जैसे ही आप पर कोई कॉल करता होगा तो आपके यहाँ रिंगटोन बजता होगा, वो म्यूजिक बजता होगा, लेकिन मैं जब इस पर कॉल करूँगा तो देखिए क्या होता है। तो अभी मैं इस पर कॉल कर रहा हूँ, उसके बाद आप देखिएगा कि इसमें रिंगटोन की जगह वीडियो रिंगटोन बजेगा, और बाद में मैं बताऊँ। तो दोस्तों, इस तरह से कुछ ये रिंगटोन सेट होगा, जो कि काफ़ी मज़ेदार होने वाला है आपके लिए। तो यही मैं इस वीडियो में अभी बताऊंगा। तो चलिए जान लेते हैं कि इसे कैसे करते हैं, और ये बहुत ही मज़ेदार होने वाला है। दोस्तों, आपको वीडियो रिंगटोन सेट करने के लिए आपको एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी, जिसका नाम है वांग। इसे मैं लास्ट में बताऊंगा कि किस तरह से आपको इसे डाउनलोड करना है। तो पहले इसके आप सेटिंग को समझ लीजिए कि कैसे इसमें सेट करते हैं। तो सबसे पहले इस एप्लीकेशन को जब आप ओपन करेंगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस आपको दिखाई देगा, और यहाँ पर ये नीचे गेट स्टार्ट कर जो रेड कलर का बटन है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। गेट स्टार्ट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको सेट करने के लिए 4 ऑप्शन दिखाई देंगे। तो यहाँ पर सबसे पहला पर जब आप सेट पर क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर से कुछ परमिशन मांगेगा। यहाँ पर 2 परमिशन है, तो इसे अलाउ कर दीजिएगा। उसके बाद ड्रॉ वीडियो पर भी आपको सेट करना होगा, ऑडियो पर भी सेट करना होगा। उसके बाद यहाँ नोटिफिकेशन एक्सेस है, तो इसे भी आप सेट कर लीजिए, या इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो इसे करने के बाद यहाँ पर ऑल सेट का ऑप्शन दिख जाएगा, तो इस पर क्लिक कर दीजिए। इस क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके जो मोबाइल में जो सिम लगा होगा उसका नंबर ये ऑटोमेटिक ले लेगा। तो यहाँ से आपको, या आप इसमें 2 सिम लगा तो दूसरा नंबर डालना चाहते तो वो भी डाल सकते हैं, लेकिन याद रहे दोस्तों, इसी फ़ोन का नंबर आपको डालना है। तो डालने के बाद यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक करना है, और उसके बाद अकाउंट वेरीफाइड हो जाएगा। तो उसके बाद ये कुछ ऐसा खुलकर आ जाएगा। तो आपके फर्स्ट में OTP मांग सकता है, तो OTP अपने आप डला जाएगा और अपने आप सब कुछ हो जाएगा। इसमें आपको कोई कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर बहुत सारे सॉन्ग दिए हैं पहले से, इसमें से आप चूज कर सकते हैं, या पर यहाँ पर सर्च करके कुछ भी ला सकते हैं। यहाँ पर जो ऊपर है सेटिंग के बगल में, तो यहाँ पर सर्च करके कुछ भी ला सकते हैं, और यहाँ अपना कुछ वीडियो रिंगटोन अपना बना कर डालना चाहते हैं तो यहाँ पर कैमरे का प्लस का आइकन दिख रहा है, तो इस पर क्लिक कीजिएगा। तो यहाँ पर अपलोड या वीडियो दिख रहा होगा, तो इस पर क्लिक कर दीजिएगा। तो यहाँ से एक परमिशन मांगेगा। परमिशन मांगने के बाद आपको गैलरी में लेकर जाएगा, वहाँ से आप एक वीडियो अपना अपलोड कर सकते हैं। नहीं तो इसमें से कोई चूज करना है तो चूज कर लीजिए। मैं आपको बताने के लिए एक इसमें से चूज कर लेता हूँ, जो आपको शुरू में सुनाया था, वो गाना था लैला। तो उसे मैं यहाँ पर सर्च कर लेता हूँ। तो सर्च करने पर यह देखिए आ गया। तो इसे मैं सिलेक्ट कर लूँगा। सिलेक्ट करने के बाद इस पर आपको फिर से क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पर सेट वीडियो का ऑप्शन दिख रहा होगा नीचे में, तो यहाँ पर क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद ये रिंगटोन सेट हो जाएगा, और यहाँ पर ऊपर सेट चैनल का भी ऑप्शन दिख रहा है, इस पर भी आपको क्लिक करना होगा। तो इस पर क्लिक करने के बाद ये कुछ ऐसा आएगा। तो ये एक जगह यहाँ क्लिक करना होगा और सेट चैनल पर क्लिक करना होगा, और यहाँ पर सेट हो गया। तो ये आपसे पूछ रहा है कि आप इसे टेस्ट करना चाहते हैं, तो टेस्ट करना है तो इस पर आपको क्लिक कर देना होगा। तो इस पर जैसे ही आप क्लिक, तो इस तरह से बजकर आएगा जब आपको कॉल कोई करता है। तो आप इसमें कोई भी सॉन्ग चूज कर सकते हैं या अपना कोई वीडियो लगा सकते हैं। तो यही थी इसकी सेटिंग। अब मैं इससे बता देता हूँ कि इसे डाउनलोड कैसे करना है। तो इसे डाउनलोड करने के लिए आपको प्ले स्टोर में जाना होगा। प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको जो सर्च बार होता है,
उसमें लिखना होगा व्यंग VYNG आपको लिखना होगा। लिख कर इसे आप सर्च करेंगे तो ये एप्लीकेशन आ जाएगी। तो इसे आपको इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद वो मैंने बताया उस तरह से कर लेना है। अगर आप प्ले स्टोर में आकर सर्च वगैरह नहीं करना चाहते इतनी मेहनत, तो डिस्क्रिप्शन में नीचे जाइए, वहाँ पर एक लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आपको प्ले स्टोर में लेकर चला जाएगा, वहाँ से इंस्टॉल कर लीजिए। तो आशा करते हैं आपको ये वीडियो बहुत ही अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो पर कम से कम 5 लाइक तो बनता है। 5 लाइक का टारगेट मैं इस वीडियो पर रखता हूं, तो आशा करता हूँ वो पूरी हो जाएगी। और वो जो रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है उससे आप कुछ भी मारे, हाथ मारे, लात मारे, लेकिन बस वो सब्सक्राइब हो जाना चाहिए। और जिन लोगों ने अभी तक बेल आइकन को नहीं दबाया भाई, उसे भी दबा दो, ताकि मैं जो भी वीडियो डालूँ वो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो मिलते हैं अगली वीडियो में।